साउंड इफेक्ट्स देखने में तो ये कोई इतनी खास चीज नहीं लगती, बट इट कैन मेक और ब्रेक यूर वीडियो। पहले तुम ये 2 क्लिप्स देखो। तुमने इन दोनों क्लिप्स में काफी फर्क महसूस किया होगा, जिसकी वन एंड ओनली रीजन है SFX यानी साउंड इफेक्ट्स का यूज। डजंट मैटर कि तुम किस टाइप की वीडियोस बनाते हो, द सूटेबल साउंड इफेक्ट्स मेक योर वीडियो मोर इंगेजिंग, इंटरेस्टिंग एंड प्रोफेशनल। दूसरे लफ्जों में कहें तो सो ब्यूटीफुल, सो एलिगेंट, जस्ट लुकिंग लाइक अ वाव। मैं तुमको बताऊंगा कि कौन सी जगह पर कौन सा साउंड इफेक्ट्स ऐड करना चाहिए, और लास्ट में मैं तुमको 2000 से भी ज्यादा साउंड इफेक्ट्स वाली एक फाइल प्रोवाइड करूंगा जो कि फोल्डर्स बनाकर बड़े अच्छे से ऑर्गेनाइज किए गए हैं, और इनको तुम कॉपीराइट स्ट्राइक के खौफ के बगैर अपनी वीडियोस के अंदर यूज कर सकते हो। ओके, वूशेस वाले साउंड इफेक्ट्स सबसे ज्यादा यूज होते हैं जब तुम्हारा कैमरा एंगल चेंज हो रहा हो, या वीडियो में कोई चीज स्वाइप होकर आ रही हो, या 2 क्लिप्स के दरमियान तुमने कोई इस तरह की ट्रांजिशन ऐड की हो। इन सब जगह पर तुम वूशेस वाले साउंड इफेक्ट्स ऐड कर सकते हो। जो फाइल मैं तुमको दूंगा उसमें वूशेस वाला एक अलग से फोल्डर है, तुम डाउनलोड करके देख सकते हो। अगर कोई भी एलिमेंट अचानक स्क्रीन पर शो हो, वहां पर तुम पॉप वाला साउंड इफेक्ट ऐड करो। अगर तुमने अपनी वीडियो में अचानक से कोई इमेज शो करवाई हो, वहां पर तुम कैमरा शटर वाला इफेक्ट ऐड कर सकते हो। अगर तुम अपनी वीडियोस में टेक्स्ट का भी यूज करते हो, तो जो वर्ड्स तुमको हाईलाइट करना हो वहां पे तुम क्लिक वाला साउंड इफेक्ट ऐड कर सकते हो। अगर वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड दिखाया है तो वहां पर फास्ट फॉरवर्ड वाला इफेक्ट, और इसी तरह अगर वीडियो रिवाइंड हो रही है तो वहां अलग से रिवाइंड वाला इफेक्ट ऐड करो। अगर किसी वीडियो में कोई कीबोर्ड पर टाइपिंग कर रहा हो, या तुम कुछ सर्च करके दिखा रहे हो, वहां पर टाइपिंग वाला इफेक्ट ऐड करो। डोंट यूज टू मच साउंड इफेक्ट्स इन योर वीडियो। बस तुम 5 या 6 अच्छे साउंड इफेक्ट्स सेलेक्ट करो और उन्हीं को बार बार अपनी वीडियो के अंदर रिपीट करो। ओके, साउंड इफेक्ट वाली फाइल डाउनलोड करने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करो और ये वाली फाइल डाउनलोड कर लो। फाइल पासवर्ड प्रोटेक्टेड है। जब तुम अनजिप करने लगो तो पासवर्ड लिखो DigUpTech और इसको अनजिप कर लो। ओके, अगर तुम भी मोबाइल का यूज करके प्रोफेशनल किस्म की ऑडियो रिकॉर्ड करना चाहते हो तो उसके लिए ये वीडियो देखो।